बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय ज़हरा किचन। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हमारे किचन में क्या बनने जा रहा है? कुछ नहीं, ना ही कोई खाना, ना ही कोई रेसिपी, बल्कि आज मैं आपके लिए एक छोटा सा टोटका लेके आई हूँ। छोटी सी टिप है। क्यों, माह रमज़ान का महीना है। माह रमज़ान में इफ्तारी के बाद हम लेते हैं पकौड़े, समोसे और इसके साथ हम लेते हैं दही भल्ले। तमाम तेल की तली हुई चीज़ों के बाद हम लेते हैं ठंडे मशरूब, जिनमें हो गई कोक हमारी, हो गई फांटा हमारी, हो गई इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के शरबत। और इसके बाद हमारा हो जाता है गला ख़राब। गला ख़राब होने के बाद हम लेते हैं मुख्तलिफ़ दवाइयाँ, जिससे हो जाता है हमारा मैदा ख़राब और इस तरह हमारे मसाइल और भी ज़्यादा बढ़ते जाते हैं। इसलिए आज मैं आपके लिए ये छोटी सी टिप लेके आई हूँ। इसे बनाएं और इसे 1 चम्मच रात को पानी के साथ या दूध के साथ लें, तो इसके बाद आपका गला मिनटों में सही हो जाएगा। और ये है मेरे पास। चलिए शुरू करते हैं अपनी रेसिपी को। ये है मेरे पास मलट्ठी, जिसे मैंने लिया 30 ग्राम। और ये है मेरे पास मिश्री जिसे कहते हैं, इसे मैंने लिया 20 ग्राम। और ये है मेरे पास सौंफ, इसे मैंने लिया 20 ग्राम। अब इन सबको क्या करना है, इन सबको हमने ग्राइंडर में पीस लेना है। अलग अलग करके इन सबको ग्राइंडर में पीसना है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, ताकि मेरी आने वाली हर नई चीज़ आप तक पहुँच सके। थैंक यू। ये देखिए जी, मट्ठी को मैंने पीसा है। ये हमारी आ गई है इस शेप में, पाउडर शेप में। अब ये देखिए, मलट्ठी, सौंफ और मिश्री, इन तीनों को मैंने पीसा। पीसने के बाद मैंने कर लिया इसको मिक्स। इन्हें करना अच्छी तरह मिक्स करने के बाद अब हम इसमें लेंगे इफ्तारी के बाद 1 चम्मच दूध या गर्म पानी के साथ। जिस तरह सहरी में भी 1 चम्मच दूध या गर्म पानी के साथ हो गया। मिनटों में हमारा इलाज गले का। ना किसी दवाई की ज़रूरत और ना किसी इंजेक्शन की ज़रूरत। ट्राई ज़रूर कीजिएगा। उम्मीद है आपको मेरी ये छोटी सी टिप पसंद आएगी। और ज़हरा को दीजिए इजाज़त। दुआ में रखिएगा याद। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, नई टिप के साथ। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू सो मच।